बहुत सारे लोगों को ये कन्फ्यूजन रहता है कि जर्मन शेफर्ड और अल्सेशियन अलग अलग डॉग ब्रीड है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जर्मन शेफर्ड एक जर्मन का डॉग है, लेकिन जब वर्ल्ड वॉर के बाद उसको अमेरिका ले जाया गया तो वहाँ के लोगों ने उसको थोड़ा चेंज करने की कोशिश की। ठीक है, तो उसकी ब्रीडिंग में थोड़ा चेंज करके उसका जो बॉडी टाइप है वो अलग कर दिया। फिर अमेरिका को ये पसंद नहीं था कि इस डॉग के आगे जर्मनी का नाम आए। ठीक है, तो उन्होंने जर्मन शेफर्ड का नाम चेंज करके अल्सेशियन रख दिया। तो जर्मन शेफर्ड और अल्सेशियन एक ही डॉग ब्रीड है, खाली अमेरिका का जो टाइप होता है उसको अल्सेशियन कहा जाता है। और इसी तरह की इंफॉर्मेशन के लिए इस चैनल पे बने रहिए। और कोई कन्फ्यूजन होता है, कोई क्वेश्चन आपके दिमाग में आता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं।